जैसे ही ग्रेडर में सेल्फ मार रहे हैं टक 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 की आवाज़ आ रही है फ्यूज में से, यहाँ से बराबर से। और हैंड ब्रेक में भी है, पार्किंग लगी हुई है। सेल्फ मारने पर इलेक्ट्रिकल फॉल्ट दिखा रही है, सिस्टम शट डाउन। कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बैटरी डिस्चार्ज है, बैटरी के बारे में सोचना पड़ेगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक